कफ सिरप पर मध्य प्रदेश सरकार का एक्शन सामने आया है। राज्य के ड्रग कंट्रोलर को हटा दिया गया है। दिनेश श्रीवास्तव को कंट्रोलर बनाया गया। मध्य प्रदेश में अब तक 16 बच्चों की मौत हो चुकी है। तो कफ सिरप मामले में एमपी सरकार एक्शन में नजर आ रही है। राज्य के ड्रग कंट्रोलर को हटा दिया गया है और दिनेश श्रीवास्तव अब नए कंट्रोलर बनाए गए हैं। अब तक यहां पर इस राज्य में 16 बच्चों की जान जा चुकी है कफ सिरप की वजह से। तो ये कफ सिरप मौत वाला साफ तौर पर नजर आ रहा है। सवाल ये कि जिम्मेदार कौन है। मध्य प्रदेश में ड्रग कंट्रोलर को हटाया गया है। कार्रवाई करते हुए डिप्टी ड्रग कंट्रोलर और 2 इंस्पेक्टर भी निलंबित किए गए हैं। मध्य प्रदेश में बाकायदा एक एसआईटी का गठन किया गया है। कफ सिरप मौत मामले में एनएचआरसी अब सख्त है। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने 3 राज्यों को नोटिस जारी कर दिया है। एमपी, राजस्थान, यूपी को नोटिस जारी किया गया। नकली दवाओं की बिक्री बैन की जाए, यह भी कहना है एनएचआरसी का। तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन में यह मामला जा चुका है। जिस तरीके से बच्चों की जान गई है, कई गंभीर सवाल खड़े होते हैं। मौत का यह सिरप, आखिर इसकी बिक्री हो कैसे रही थी? और आपको दिखाते हैं मौत के इस सिरप पर कैसे बैन लगाया गया है और किन किन राज्यों में यह पूरा मामला सामने आया था। देख रहे हैं आप, राजस्थान, मध्य प्रदेश, केरल, दिल्ली, तमिलनाडु, कहां तक इस सिरप की वजह से प्रभावित हुए हैं लोग। लोगों की जान गई है। मौत के सिरप पर अब पाबंदी लगा दी गई है इन राज्यों में और पूरी कार्रवाई की जा रही है। एजेंसियां बिल्कुल सक्रिय नजर आ रही हैं और खास तौर पर मध्य प्रदेश की बात की जाए तो यहां पर तो ड्रग कंट्रोलर को भी हटा दिया गया है। मौत के सिरप पर बैन लगाने के बाद यह बड़ी कार्रवाई की गई है। उन्होंने 2 या 3 सिरप दिया और कहा कि इसको 4 टाइम देना है और अगर इसकी यूरिन नहीं आई तो उन्होंने एक ढक्कन दिया था। अगर आएगी तो बोले इसमें आप भर के लाइए, उसका टेस्ट करेंगे और नहीं आई तो कल आप मुझे आकर बताएंगे। हम लोग 8 तारीख को बच्ची को शाम को ऑफिस आने के बाद क्लिनिक लेकर गए और डॉक्टर सोनी साहब को बताया कि इसकी यूरिन बंद हो गई है। थोड़ी देर बाद उन्होंने एक टेस्ट किया, उसमें एक रिपोर्ट आई कि उसकी क्विट किडनी फेलियर हो। यूपी एटीएस ने मुजाहिदीन आर्मी बनाकर लोकतांत्रिक व्यवस्था को उखाड़ने और शरीयत लागू करने की साजिश रचने वाले 5 अभियुक्तों को 8 दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया है। एटीएस मोबाइल फोरेंसिक जांच में जुटी हुई है। बैंक खातों और हथियारों के छिपाने की जगहों की भी पड़ताल की जा रही है और साथ ही हिंदू धर्म गुरुओं की हत्या और ग्रुप में दूसरे सदस्य खोजने के लिए भी पूछताछ जारी रहेगी। तो मुजाहिदीन आर्मी केस में अभी की बड़ी खबर, बड़ा अपडेट आपको बता दें। पुलिस रिमांड में भेजे गए हैं 5 आरोपी। 8 दिन की रिमांड में ये भेजे गए हैं। इनसे पूछताछ होगी, कई नई जानकारियां निकलकर सामने आएंगी।